दोस्तों ये है दुनिया का सबसे सस्ता हेलीकॉप्टर जिसे आप भी खरीद सकते हैं। ये हेलीकॉप्टर कंपोजिट एफएक्स कंपनी का एक सीरीज हेलीकॉप्टर है और ये एक पर्सनल एयरक्राफ्ट है जिसमें एक ही सीट दी गई है। दरअसल ये एक इलेक्ट्रिक हेलीकॉप्टर है जो 127 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चलती है। इस हेलीकॉप्टर में एक मेन रोटर ब्लेड और एक मानक टेल रोटर ब्लेड है। इसके अलावा 100 किलोवाट की एक मोटर लगी है जो लिथियम बैटरी से चलती है। ये हेलीकॉप्टर लगभग 25 मिनट तक आसमान में घूम सकती है और जमीन से 500 फीट ऊपर। ये अदर हेलीकॉप्टर की तरह ही काम करता है। इस एयरक्राफ्ट की कीमत मात्र 35 लाख रुपए है जो अदर हेलीकॉप्टर से काफी सस्ता है। क्या आप इस हेलीकॉप्टर को खरीदना चाहोगे? कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा।